नमस्कार मु स्मरणिका आपण समस्त को स्वागत करुच्ची मोर कुकिंग चैनल फ्रॉम स्मरणिकास किचन को। आज हूँ मार्गशीर मासर प्रथम गुरुवार, तेणुक मु आपण मानक पई मुग खेचुड़ी आनीची। ताहले चलंतु मुग खेचुड़ी पई कौन कौन दरकार इनग्रेडिएंट्स देखि नबा। किंतु ताहा पूर्व जदि एजाए आपण माने मो चैनल टी को सब्सक्राइब करि नाहंती ताहाले सब्सक्राइब बटन रे क्लिक करि नियंतु। तापरे गोटे बेल आइकन देखा जिवो, से बेल आइकन रे मध्ये क्लिक करिबा संगे संगे तीनोटी ऑप्शन देखा जिवो। सेथिरा प्रथम ऑप्शन जेउथिरे कि ऑल लेखा जाइथिबो सेथिरे आपण माने क्लिक करदेबे। फଳରେ मु आगो को जो नुआ नुआ रेसिपी गुडा को आनिबी ताहार नोटिफिकेशन आपनको पाखरे तुरंत पहुंची जिवो। मुग खेचुड़ी पई ए मेजरमेंट कप टी रे मु 2 कप अरुआ चाउल नेछि, ताकू धोई देई मु बतरेई देछि। मुग डाली आधा कप नेछि, ताकू भाजी देछि एवं धोई करी पानी रे बतरेई देछि। 2 टेबल स्पून चीनी नेछि, फाळे नडिया रो कोर नेछि। देसी घी हमको दरकार पड़िबो। किशमिश काजू नेछि, आधा स्पून जीरा नेछि, आधा स्पून अदा छेचा नेछि, 2टी कंचा लंका नेछि, किछि गोलमरीच नेछि, गोटे तेजपत्र नेछि, 5टी लवंग नेछि, 4टी अलैच नेछि एवं खंडे दालचीनी नेछि। यह छड़ा हमको हलदी लूण रो आवश्यकता पड़िबो। चाउल एवं मुग डाली को मिनिमम आधा घंटा बतरेई देबे। एबे गोटे प्रेशर कुकर मु नेछि, सेथिरे 3 स्पून देसी घी मु पकई गरम कर देछि। जेतेबेले घी गरम हे जिवो सेतेबेले जीरा प्रथमे आमे पकई देई फुटई दबा। तापरे गोटे परे गोटे सबु जिनिस आमे पकई दबा। एबे मु अदा छेचा पकईली, अदा छेचा परे कंचा लंका, तापरे दालचीनी लवंग गोलमरीच तेजपत्र अलैच एवं सभा शेष रे काजू किशमिश मध्य पकई मु भल भाबरे भाजी दउछि। जेतेबेले सबु जिनिस गुड़िक भलरे टिके भाजी हेई जिवो आमे मुग डाली बतुरा को सेथिरे पकई दबा एवं अल्प टिके नाकू भाजी दबा। बेसी भाजीबार आवश्यकता नहीं, कारण मुग डाल तो आगुरु ऑलरेडी भाजी हे सारिछि। मुग डाली की अल्प समय भाजिला परे बतुरा अरुआ चाउल को मध्य पानी बाहर कर दे अरुआ चाउल गुड़िक सेथिरे आमे पकई दबा। तापरे अरुआ चाउल को मध्य भल भाबरे टिके भाजी दबा, जो पर्यंत कि पानी सबु सुखी जाइछि एवं अरुआ चाउलटी हल्का भाजिला भलिया हे जिवो सेई पर्यंत आमे भाजी दबा। अरुआ चाउलटी हल्का भाजी हे गलानी। वर्तमान आमे 2 कप पानी पकई दबा। जदि आपणकर अरुआ चाउल बहुत दिन पुराना ताहाले 1 कप अरुआ चाउल को 2 कप पानी एवं आधा कप मुग डाली पाई आउ आधा कप माने 1 कप पानी, टोटाल रे 5 कप पानी पकेइबे। किंतु जेहेतु मोर अरुआ चाउलटी बहुत पुराना नुह सेथिपाई मु केवल 2 कप पानी ही नेछि। तापरे अरुआ चाउल एवं पानी सबु मिसेई दबा एवं 2 टेबल स्पून चीनी को मु मिसेई देबी। जदि आपण को अधिका टिके मीठा दरकार ताहाले आधा कप आपण चीनी नै जिबे। तापरे नडिया कोर को मध्य मु पकई देली। तापरे 1 स्पून हलदी गुंड एवं स्वाद अनुसार लूण मध्य पकाई मिसेई देली। तापरे पुणी थरे 1 स्पून देसी घी मिसेई देली। फଳରେ जेतेबेले आमे खेचुड़ीटी बाहर करबा सेतेबेले बहुत भलो बास्ना दबो। तापरे प्रेशर कुकर ढांकुणीटी दे दबा एवं हाई फ्लेम रे 1 सीटी आसीबा पर्यंत आमे कुक करिबा। जेतेबेले 1 सीटी पळे आसीबो सेतेबेले आमे गैस रो फ्लेम टी को ऑफ कर दबा एवं नेचुरली ठंडा हवा पाई दबा। ठंडा हे सारिलाणी। देखंतु हमर खेचड़ी मध्य प्रस्तुत हे गलाणी।
ଏବେ ଚାଲନ୍ତୁ ଖେଚୁଡ଼ିକି ଅନ୍ୟ ଗୋଟିଏ ପ୍ଲେଟକୁ ସର୍ଭ କରିଦେବା। ଏଇ ଖେଚୁଡ଼ିଟି ଆମ ଓଡ଼ିଆ ଘରର ପରିଚୟ କହିଲେ ଚଳିବ, କାରଣ ଏଇ ଖେଚୁଡ଼ିଟି କେବଳ ଓଡ଼ିଆ ଘରମାନଙ୍କରେ ହିଁ ତିଆରି ହେଇଥାଏ। ଯଦି ଆଜିର ଏଇ ରେସିପିଟି ଆପଣ ସଭିଙ୍କୁ ପସନ୍ଦ ଆସିଛି ତାହେଲେ ଲାଇକ୍, ସେୟାର ଏବଂ କମେଣ୍ଟ କରିବାକୁ ଜମାରୁ ଭୁଲିବେ ନାହିଁ। କୌଣସି ଜୁସି ତରକାରୀ ସହିତ ଏହାକୁ ଖାଆନ୍ତୁ କିମ୍ବା ଦହି ଖଟା ସହିତ ଖାଆନ୍ତୁ, କମ୍ବିନେସନଟି ବହୁତ ହି ଭଲ ଲାଗିବ। ଯଦି ଆଜିର ଏଇ ରେସିପିଟି ଆପଣ ସଭିଙ୍କୁ ଭଲ ଲାଗିଛି ତାହେଲେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ମଧ୍ୟ କରିଦେବେ ଏବଂ ଆପଣଙ୍କର ବନ୍ଧୁ ବାନ୍ଧବ ସାଙ୍ଗସାଥି ସଭିଙ୍କୁ ସେୟାର ମଧ୍ୟ କରିଦେବେ। ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ଫର ୱାଚିଂ।